Gaze upon your majesty.
सुनते रहते और ये बातें यूं ही हैं कि नहीं है. You know, today there are a lot of things going on, and I tell you, this internet thing has destroyed the faith of many. True faith. बहुत कुछ इस दुनिया में हो रहा है और जो इंटरनेट ने लोगों के विश्वास को ध्वस्त कर दिया. Yes. People are swayed and people are just, you know, tossed about. और लोग जो हैं वो भटका दिए गए हैं और वो इधर उधर उछल रहे हैं. It's very difficult to find some noble believers today. और ये बड़ा मुश्किल हो गया कि एक सच्चा विश्वासी को देखना. You know, as Paul says here, they were more noble. Rather, the scripture says here, they were more noble than those in Thessalonica. और जो थिस्सलुनियों के विषय में उसने लिखा है कि वे जो है यहूदियों से भले थे. They were more noble than those in Thessalonica. Yeah, जो the Bereans were more nobler than. हाँ, यहूदियों से भले थे. Yeah, all right. क्या लिखा है उधर? ये लोग तो थिस्सलुनियों के यहूदियों से भले थे. Yes. It's not there in the English Bible. All right. Okay. Now we see here that they were nobler. The people in Berea, they were nobler. और जो बीरिया के जो लोग हैं, वे लोग थिस्सलुनिया के यहूदियों से ज़्यादा भले थे. Yes. What was their nobler quality? The quality of being noble. उनके अंदर ये भलेपन की क्या गुणवत्ता थी? That's what we are able to read here. They search the scriptures daily. In the light of the truth they heard. और वे प्रतिदिन पवित्र शास्त्रों में ढूंढते रहते थे उन बातों को जो कही गई. They accepted the word readily. उन्होंने जो है परमेश्वर के वचन को स्वीकार कर लिया था. Yes. They were noble about the truth. और वे जो सच्चाई के प्रति जो है बड़े भले तरीके से उन्होंने ग्रहण किया. How they were noble? Because they readily opened their minds, their heart to the Lord's word. उनके हृदय, उनके मस्तिष्क जो है उन वचनों के लिए पूरी तरह से खुले हुए थे. Amen. That's how they were noble. और इसीलिए इस प्रकार से the ones in Thessalonica. वो भले थे थिस्सलुनियों की अपेक्षा. They were noble because they opened their hearts to the Lord's word. क्योंकि उन्होंने परमेश्वर के वचन के लिए अपने without any prejudice. उन्हें उनके अंदर कोई पूर्वाभास और पूर्वामान नहीं था. Without prejudice, they opened their hearts to God's word. बिना किसी पूर्वाग्रह के उन्होंने अपने हृदय को परमेश्वर के वचन के लिए. So I would like to say one thing to all of us. एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ. Let's not, you know, bring in all these unwanted, stupid things into our minds and commit spiritual suicide. I'm using some strong words. एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूं कि ये सारे मूर्तापूर्ण जो विचार हैं, ये सारी बातें जो हमने सुनी हैं, इन्हें अपने अंदर ना आने दें. अगर इसे अंदर आने देंगे तो ये अपने आप में एक आत्महत्या होगी उस आत्मिक मनुष्य. यू नो, स्पिरिचुअल सुइसाइड इज हैपनिंग टुडे सो मच. और ये आत्मिक आत्महत्या जो है कि बहुत ज्यादा हो रही है. सो वी नीड टू बी मोर नोबल by giving ourselves to the truth and then examine the truth by the word. और परमेश्वर के उस वचन के सत्य को जानने के लिए अपने हृदय को खुला रखें ताकि हम उसके. See, if you examine the truth by the word, यदि आप वचन के द्वारा परमेश्वर के सत्य को जानते हैं, the truth will become stronger. और जो सत्य है और मजबूत और दृढ़ हो जाएगा. If you receive the truth with an open heart, यदि आप अपने खुले हुए हृदय से सत्य को ग्रहण करते हैं, and examine the truth by the word, और यदि आप परमेश्वर के वचन में उसे खोजते हैं, this truth will become stronger. That truth will become stronger within you. और वो सत्य आपके जीवन के अंदर और दृढ़. And that's what I can testify to you today. और यही जो है आज जो है उसकी गवाही. I've seen this happening in my own life. और यही सब कुछ मेरी जिंदगी के अंदर हो रहा है. I didn't know all this truth in the beginning. और शुरू में ये सारे सत्यों को मैं नहीं जानता था. I was born again in a Methodist church. मैं एक Methodist church से आता हूँ. Baptized in a brethren assembly. और जो मेरा बपतिस्मा जो है वो भाइयों की कलीसियाओं में हुआ, brethren के assembly में.
my prejudices. और मेरे अपने पूर्वाग्रह थे. Prejudices over the truth. और सच्चाइयों को लेके मेरे अपने पूर्वाग्रह. Because the background that I was, they taught me many things. और कि जिस मैं background से आता हूँ, वहाँ ये सारी सच्चाइयाँ मुझे इसी प्रकार से सिखाई गई थीं. But there was a desire to know the truth. पर मेरे अंदर एक अभिलाषा थी, मेरी इच्छा थी. So when I heard the truth. When I heard the truth. और जब मैंने सत्य सुना. I accepted the truth. और मैंने उसे स्वीकार कर लिया. And when you go back to the word and see the truth. और जब फिर मैं वापस उन वचनों की ओर गया. The truth became stronger. और वो सत्य जब मैंने उसमें पाया तो सत्य मेरे जीवन के अंदर मजबूत और दृढ़ हो गया. और चीजें स्पष्ट हो गई. I want to encourage God's people. मैं परमेश्वर के जनों को, especially my young generation. मेरी जो नव पीढ़ी को मैं उत्साहित करना चाहता हूँ. If you love the truth, यदि आप सत्य से you meet with the truth, और जब आप सत्य से मिलते हैं, be open, अपने आप को खुला रखें, and search the scriptures, और उनको ढूंढें उन सारे वचनों के अंदर, and that truth will become stronger. और सत्य आपके अंदर मजबूत हो जाए. And that light will become, you know, more clearer unto you. और प्रकाश और स्पष्ट हो जाएगा आपके लिए. Yes. If you examine traditions by the word of God, यदि आप परंपराओं को इस वचन में ढूंढें और जांचें, yes, जांचें, then traditions will fall apart. और जो परंपराएं हैं एक तरफ गिर जाएंगी, yes. अलग हो जाएंगी. You begin to see everything in the light of His word. You will begin to see those things falling away. और वचन के प्रकाश में जब चीजें दिखेंगे तो हम देखेंगे वो सारी चीज दरकिनार हो जाएंगी. If you begin to look at your some of your decisions in the light of the word, I will tell you, you will see that your decisions are wrong. यदि आप अपने उन सारे निर्णयों को वचन के प्रकाश में देखें तो आपको पता चलेगा कि वो निर्णय गलत थे. But many a time we don't want that. और कई बार हम ये सारी चीजें नहीं चाहते. You begin to examine the truth in the light of the word, the truth will become stronger in your life. और जब सत्य को हम वचन के अंदर ढूंढते हैं तब जो और जब हम उसको पाते हैं तो हमारे अंदर सत्य और examine हो जाता. The tradition in the light in the examine it with the word of God, the traditions will fall apart. और सारे जो परंपराएं हैं जब हम परमेश्वर के वचन के प्रकाशन में देखते हैं तो एक तरफ गिर जाती हैं, धराशायी हो जाती हैं. Even so, will be everything that is wrong in our lives. और जो कुछ हमारे जिंदगियों के अंदर bring in the word. और उसको वचन के अंदर लाएं. Search the scriptures. उन सारे वचनों को पढ़ें. And we will see. और हम देखेंगे. Our plans, our decisions, our desires, all of them will fall apart. हमारी योजनाएं, हमारी अभिलाषाएं, ये सारी चीज योजनाएं सारी की सारी गलत साबित. You will know the truth. जब सत्य आप जानोगे. You will meet with the truth. और जब आप सत्य से मिलोगे. Which is Christ Himself. Who is Christ Himself. स्वयं यीशु मसीह. He will set you free. वो आपको स्वतंत्र कर देगा. From self, from sin. वो सारे खुदी से और सारे पाप से मुक्त कर देगा. It's a reality, brothers and sisters. ये सच्चाई है मेरे भाइयों बहनों. Now we heard that salvation is progressive salvation. जैसा कि हमने सुना है कि ये उद्धार उन्नतिदायक है. Yes. The word that is used for salvation in the New Testament. नए नियम में ये उद्धार को इस प्रकार से जो प्रस्तुत किया है. You know, it's a Greek word soteria, S-O-T-E-R-I-A. Soteria शब्द से And इसका पर्याय है यूनानी में. And it is used about 45 times in the New Testament. और उसे जो है 44 बार जो है इसका उद्धरण हम देखते हैं बाइबल नए नियम. It comes from a Greek word verb. Which is sozo, which is S-O-Z-O. Sozo. नाम से and that is used about 111 times in the New Testament. और 111 बार हम उसका जो है उदाहरण जो है नए नियम में देखते हैं. Yes. And these words, as we heard last Sunday, again means deliverance, preservation, salvation, and to be made whole or healthy. जैसा कि ये शब्दों के विषय में हमने देखा इनकी जो इनका चित्रण जो है पूरे बाइबिल के अंदर है उसका अर्थ ये है छुटकारा और संरक्षता और पूरी बहाली और पूरा स्वास्थ्य. यस. नाउ इवन द हिब्रू वर्ड और इब्रानी का एक शब्द दैट इज यूज्ड फॉर
Thy salvation shall go forth. In the book of Isaiah chapter 62. और जैसा कि हमने यशायाह की पत्री के 62वें अध्याय में देखा कि तेरा उद्धार. You know that Hebrew word also means the same. उसका उद्धार का अर्थ भी यही है. Yes, it means the same meaning. उसके अर्थ यही सब. It's a different Hebrew word which I forgot to write down. It means the same. और वो इब्रानी शब्द का अर्थ भी यही सब कुछ है. Yes, it also means deliverance, salvation, to be made whole, health. और उसका यही अर्थ है कि छुटकारा, संरक्षण और उद्धार और हष्टपुष्टपन. So God has called us to the full salvation, wholeness in the realm of body, soul and spirit. और इस उद्धार का मतलब यही है, संपूर्ण रूप से देखें तो हमारे प्राण, आत्मा, प्राण और शरीर सारे. So the Lord says, until your salvation will go forth as a burning light before the nations. और जैसा कि यशायाह की पुस्तक के 62वें अध्याय में कहता है कि तेरा उद्धार जलते हुए मिसाल के समान जो है दिखेगा और वह सारी जातियों से देखेंगे. Yes. God has called you. परमेश्वर ने आपको बुलाया. Highest in your life. परमेश्वर ने आपको आपकी जीवन की सर्वोच्चता के लिए बुलाया. So listen very carefully. इसलिए ध्यान से सुने. God has called you to God's highest in your life. परमेश्वर की जो सर्वोच्चता है उसके लिए उसने हमें बुलाया है. Yes. God's highest. परमेश्वर की सर्वोच्च. God's best. परमेश्वर का सबसे उत्तमता के लिए बुलाया. So he brought you out. इसलिए उसने आपको बाहर निकाला है. Brought you out of sin. उसने हमें पापों से बाहर निकाला. Brought you out of the systems of man. और सारे जो मानव रचे सारे जो तंत्र उससे बाहर निकाला. He has brought you here. और उसने यहाँ लेके आया. God has brought you into this body. और इस देह के अंदर वो लेके आया. And I want to say to all of us. एक बात सभी से मैं कहना चाहता हूँ. Each of us here. हर एक जो यहाँ है. Has a beautiful potential for his highest. आप सभी के अंदर एक सुंदर क्षमताएं हैं जो परमेश्वर की उस ऊंचाई के लिए. I would say that again. एक बार फिर कहना चाहूंगा. Each of us has such a beautiful potential for God's highest. परमेश्वर की उस उत्तमता के लिए आपके पास एक सुंदर क्षमताएं हैं. And our eyes must be really open. हमारी आंखें सच में खुल जाएं. Please remember this. ये बातों के स्मरण. In all your trials, आपके अपनी सारी परीक्षाओं में. In all your temptations, आपके सारे जो. In all your situations, आपकी परिस्थितियों के अंदर. Remember this. इस बात को याद रखें. You have a beautiful potential. आपके अंदर. For God's highest. एक बड़ी अच्छी क्षमताएं हैं उस परमेश्वर के उस ऊंचाई को पहुंचने के लिए. That He has brought you. इसीलिए उसने आपको बाहर. Out and into. His body. उसने आपको बाहर निकाला कि वो अपनी देह के अंदर लेके आए. Yes. Our spiritual eyes must be open to see this. और हमारी आत्मिक आंखें खुल जाए ये सारी बातें देखने के लिए. You know, I have seen many in the spiritual realm. मैंने आत्मिक वातावरण में बहुत सारे लोगों को देखा है. And the most miserable people I have seen are these. Listen. और ये वे लोग हैं जिन दयनीय लोग हैं उस आत्मिक क्षेत्र में. आप सुने. द मोस्ट मिजरेबल. ये दयनीय लोग हैं. आर दोज हु नो दैट दे मिस्ड द कॉल ऑफ गॉड इन देयर यूथ. वे लोग जिन्होंने जिन्हें मालूम है कि उन्होंने अपने जवानी में ये बड़ी पुकार को खो दिया है. Those who know, जो जानते हैं, that they missed this call, this purpose in their youth. ये बुलाहट, ये उद्देश्य, इनको उन्होंने अपने किशोर अवस्था में खो दिया है. वे ये जानते हैं. God gave them an opportunity. परमेश्वर ने उन्हें एक बड़ा अवसर दिया था. God gave them a privilege. परमेश्वर ने उन्हें सुअवसर दिया था. A privilege to walk with him. कि वो उसके साथ चल सके.
in their youth. God gave them a privilege to be part of a body of Christ. उन्हें किशोरावस्था में ये एक अवसर दिया था कि वो देह के साथ साथ चले. But they missed it. पर उन्होंने इन चीजों को चूक गए भी. They missed it. वो चूक गए. They blew it. उन्होंने इन सारी चीजों को उड़ा दिया. They are the most miserable people. वे अपने आप में बहुत ही दयनीय व्यक्ति हैं. You can see the sorrow on their faces. और उनके चेहरों के ऊपर आप उस दुख को देख सकते हैं. And why did they blow it up? उन्होंने ये सारी बातों को क्यों ऐसे उड़ा दिया? Why they missed it in their lives? उन्होंने अपनी जिंदगियों के अंदर ये बात क्यों खो दी? They had a privilege. They had an opportunity. जबकि उनके पास सुअवसर थे. To walk with the Lord. कि परमेश्वर the privilege of a body of believers. उनको ये अवसर थे, सुअवसर थे कि इस देह के साथ बने रहे, प्रभु के साथ चले. Yes. And why did they blow it up? उन्होंने फिर क्यों इन सारी चीजों को हवा में उड़ा दिया? I can only bring us to a scripture to show 1 John, पहला यूहन्ना, and chapter 2. I know I'm taking a little time, but I can't stop here right now. So 1 John chapter 2, दूसरा अध्याय, पहला यूहन्ना, and verse 15, और पंद्रहवीं आयत. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. तुम ना तो संसार से और ना संसार में की वस्तुओं से प्रेम रखो. यदि कोई संसार से प्रेम रखता है, yes, तो उसमें पिता का प्रेम नहीं है. For all that is in the world is the lust of the flesh and the lust of the eyes and the pride of life is not of the Father but is of the world. क्योंकि जो कुछ संसार में है, अर्थात शरीर की अभिलाषा और आंखों की अभिलाषा और जीविका का घमंड, वे पिता की ओर से नहीं परंतु संसार की ओर से है. Yes. And the world passeth away and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. संसार और उसकी अभिलाषाएं दोनों मिटते जाते हैं, पर जो परमेश्वर की इच्छा पे चलता है वो सर्वदा बना रहता है. Yes. I'd like to read another translation. I'll get back again. Just a moment. I know that time is up, but can't help it. I can't stop here in between. Don't love the world's ways. Don't love the world's goods. Love of the world squeezes out love for the Father. और संसार के तौर तरीकों से, संसार की चीजों से प्रेम ना करो. Practically everything that goes on in the world, wanting your own way, wanting everything for yourself, wanting to appear important, has nothing to do with the Father. It just isolates you from him. The world and its wanting, wanting, wanting is on the way out. But whosoever doeth what God wants is set for eternity. It's a precious word. Why some have blown it out? कुछ लोगों ने जो है परमेश्वर की इस सत्य को, इस सारी सुंदर बातों को क्यों उन्होंने हवा में उड़ा दिया? Great potential. जबकि उनके अंदर एक महान क्षमताएं थी. But they have become miserable. पर कि वे दयनीय हो गए. Because they know. क्योंकि वे जानते थे. They have missed that opportunity in their youth. क्योंकि उन्होंने अपनी जवानी में, किशोर अवस्था में, इन सारे अवसरों को खो दिया. They had in their lives. उनकी जिंदगियों में जो कुछ उनको अवसर मिले थे, उन्होंने अपनी जिंदगियों में, जवानी की अवस्था में खो दिया. Potential for his glory. उनके अंदर उसकी महिमा के लिए क्षमताएं थी. Yes. The lust of the eye. उनकी आंखों की अभिलाषा. उनके शरीरों की अभिलाषाएं और उनके जीविका का घमंड. As the scripture says here in this translation, the love for the world's ways. उन्होंने संसार की चीजों से प्रेम किया. World's goods. संसार की वस्तुओं से प्रेम किया. Squeeze the love for the Father from their hearts. और उन्होंने परमेश्वर के उस प्रेम को अपने. Wanting your own way.
उन्होंने अपने ही रास्ते wanting everything for yourself, उन्होंने अपने लिए सारी बातों के wanting to appear important, और wanting to appear important, और वे जो हैं उन सारी जो चीजें जो जिनको वो महत्व देते हैं उनको वो चाहते हैं. Has nothing to do with the father. जबकि पिता की ओर से वो कुछ भी नहीं है. It isolates you from him. और ये उनसे अलग कर देता है, परमेश्वर से उन्हें अलग कर देता है.